एक क्वेरी है आप लोग का कि सर मैंने फिजिक्स एंड मैथ्स से भरी थी, ट्रेड फिजिक्स एंड मैथ्स से भरी थी और इलेक्ट्रीशियन दिखा रहा है। आप रिजल्ट देखेंगे सीबीटी 1 के तो उसमें ट्रेड दिखाता है कि आप किससे भरे हैं। तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हमने तो मैथ्स भरा था, मैथ्स फिजिक्स भरा था और उसमें इलेक्ट्रीशियन दिखा रहा है। तो क्वेश्चन किस प्रकार का आएगा? जो 75 नंबर का क्वेश्चन आएगा ट्रेड से रिलेटेड, वो किसका आएगा? फिजिक्स मैथ्स का आएगा या इलेक्ट्रीशियन का आएगा? तो मैं बता दूं कि वो आपका इलेक्ट्रीशियन का ही आएगा, क्योंकि जब वहाँ पे कंप्यूटर शो कर रहा है कि आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है तो इलेक्ट्रीशियन से ही वो पूछेगा, क्योंकि उसको नहीं पता। आप जब जाएंगे पेपर देने जाएंगे, आप कंप्यूटर पे बैठेंगे तो पहले से उसके पास फीड है आपके डेटा कि आप क्या चीज़ ट्रेड चूज किए हैं। आप जिस भी कंप्यूटर पे बैठेंगे वहाँ पे जब वहाँ पे वेरिफिकेशन होगा तो वो पूरा बजाबते आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे कि कौन से कंप्यूटर पे आपको बैठना है, और उस कंप्यूटर पे ट्रेड के अनुसार वहाँ पे पेपर भेज दिया जाएगा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये तो कन्फ्यूजन थी। हालांकि मुझे लगा कि एक दो बच्चों का कन्फ्यूजन था तो मैंने उनको पर्सनली बता दिया कि ऐसा ऐसा है, लेकिन बहुत सारे बच्चों का ये कन्फ्यूजन था तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना देनी चाहिए। मुझे लग रहा है कि अब आपका डाउट क्लियर हो चुका है कि अगर आपने मैथ्स फिजिक्स भरा है लेकिन गलती से वो इलेक्ट्रीशियन शो कर रहा है तो आपका पेपर भी इलेक्ट्रीशियन का ही आएगा ट्रेड में। तो आशा करते हैं ये डाउट आपका क्लियर हो चुका होगा। इसी तरीके से और भी कोई डाउट आपका है तो बेशक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसको वीडियो के थ्रू आपको बता दिया करूँगा। धन्यवाद।